हाय फ्रेंड्स, सीक्रेट टेक्नीशियन सर्किट में आपका स्वागत है। तो आप देख सकते हैं ये एम्पलीफायर कनेक्शन पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये इसका ऑन ऑफ स्विच है। ये देखो, अभी ये ब्लूटूथ मोड पे है और ये इसका वॉल्यूम है। तो यहाँ से हम वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। और इसके पीछे का साइड देखिए, यहाँ पर मैंने दो कनेक्टर लगाए हुआ है जो कि ऑक्स का है। एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, देख सकते हैं। और इसमें मैंने दो बैटरी लगाया है इस कार्ड को चलाने के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर इस बैटरी को एक बार चार्ज करेंगे तो लगभग 10 दिन तक ये चलेगा, आराम से 10 दिन चलेगा, देख सकते हैं आप। अगर इस बैटरी की चार्ज ख़त्म हो जाए तो मैंने यहाँ पर एक चार्जर पिन लगाया हुआ है जो इसको चार्ज करेंगे बैटरी को, देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने पीछे के साइड से इसको चार्ज में दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक एलईडी लगाया हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ध्यान से, यहाँ पर इसलिए लगाए हैं ताकि इस डिस्प्ले से ये लाइट दिखे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा दिख रहा है यहाँ से। तो आप देख सकते हैं आप भी इस तरह से एम्पलीफायर बना सकते हैं। इससे क्या होगा, आपके किसी भी होम थिएटर है, किसी भी एम्पलीफायर को आप अगर बजाओगे तो कोई नॉइस नहीं आएगा, ठीक है, कोई भी नॉइस नहीं आएगा। अगर बैटरी से आप चलाते हो, ये बैटरी से चल रहा है कार्ड, तो कोई नॉइस नहीं आएगा आपकी मशीन में। कोई भी मशीन आप अगर इससे चलाते हो, इस एम्पलीफायर से, तो कोई नॉइस नहीं आएगा, देख सकते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर एक कनेक्टर लगाया हुआ है और एक यहाँ पर लगाया है, आप देख सकते हैं ध्यान से यहाँ पर। तो ये दोनों को लगाने का कारण क्या है और मैंने किस लिए लगाया है, यहाँ पर जो मैंने लगाया है ये ऑडियो को, इस ऑडियो से कोई बेस नहीं आएगा, ठीक है, यहाँ से कोई बेस नहीं आएगा। अगर हम यहाँ लगाते हैं तो इस ऑडियो से लगाने के लिए बाद यहाँ से बेस आएगा, ठीक है। किसी भी एम्पलीफायर में बजाते हैं 62-83 से, तो यहाँ से बजाने से क्या होगा, इससे बेस आएगा, ठीक है। इसलिए मैंने दो कनेक्टर लगाया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कैपेसिटर और एक 1 के रेजिस्टर लगाया है बेस के लिए। तो आप भी लगा सकते हैं बेस पाने के लिए। तो मैंने इसको कनेक्ट किया है डिवाइस के साथ, देख सकते हैं इसके साथ कनेक्ट किया है। तो इसका सॉन्ग वीडियो आपको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर डिवाइस को कनेक्ट किया है। तो चलिए सॉन्ग को प्ले करते हैं। तो यहाँ से मैं सॉन्ग को प्ले करूँगा। देख सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर तो एक चैनल से सिर्फ बेस आ रहा है, तो मैं इसको दूसरे चैनल पर लगाऊंगा। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको दूसरे चैनल पर लगाया है यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं कोई बेस नहीं है, सिर्फ साउंड आ रहा है। तो आप देख सकते हैं सिर्फ साउंड है, कोई बेस नहीं है, देख सकते हैं आप। तो थैंक यू फ्रेंड्स, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इससे और भी अच्छा वीडियो आप तक मैं ला सकूं। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय।